हेलो बच्चों। वाह, ये क्या है? डंपर ट्रक पे तो मिट्टी लोड है, आगे गड्ढा भी है। चलो चलो, ट्रक गड्ढा अच्छे से पार करो। ओ नो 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 नो, ये तो ट्रक फंस गया। ओके ओके, चलो ट्रैक्टर, चलो चलो जल्दी से चलो ट्रैक्टर, डंपर को खींचना पड़ेगा। डंपर का चक्का फंस गया है। ओके ओके, चलो अच्छे से खींचो जल्दी से। चलो अब हम ट्रैक्टर से डंपर को बांध देते हैं जल्दी से, फिर ट्रैक्टर खींचेगा डंपर को। वाह, कितना ढेर सारा टॉयज है यहाँ पे बच्चों। चलो चलो, जेसीबी भी है, रोड भी है नया नया। वाह, देखो क्या है बच्चों। चलो चलो, हमने बांध दिया जल्दी से ट्रक को ट्रैक्टर से। चलो ट्रैक्टर खींच रहा है ट्रक को। वाह, कितने खींच खींच लिया। ओके ओके, चलो चलो, ओके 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 ओके। ओ नो, ये क्या कर रहा है? ट्रक वाला तो पीछे जा रहा है, ट्रैक्टर को भी खींचा। ओ नो नो नो, ये क्या हो रहा है? ओके ओके, चलो चलो बच्चों, चलो देखो ये क्या कर रहा है। ट्रक वाला ट्रैक्टर को भी खींच ले रहा है पीछे। ओ नो नो नो, ये क्या हो गया? ओ नो, यहाँ पे तो पानी भरा हुआ है, कीचड़ है। ट्रैक्टर फंस जाएगा, उसे मत जाओ, मत जाओ लेकर। ओ नो नहीं, ओ ये तो ट्रैक्टर वाला निकल गया। ट्रैक्टर तो निकल ही जाता है कीचड़ में से। बहुत स्ट्रांग ट्रैक्टर है ये तो बच्चों, देखो। चलो चलो, हम बाइक को ले चलते हैं, देखते हैं ये किस कीचड़ में से निकल पाता है कि नहीं। चलो चलो, बाइक पर चलो जल्दी, बाइक को लेकर। ओके ओके, ये बाइक का भी बड़ा हुआ चक्का है, ये भी निकल जाएगा इस कीचड़ में से। काऊ भी है, काऊ लग रहा है पानी पीने आई है। ओके, चलो चलो, इसमें मत जाओ ज़्यादा कीचड़ में, मिट्टी चक्का में मिट्टी लग रहा है पूरा। चलो चलो चलो, काऊ को पानी पीने तो पहले। चलो चलो, देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है ये काऊ। वाह, कितना प्यारा काऊ है ये तो बच्चों, देखो। चलो, ओ नो नो नो, ये छोटी वाली कार फंस जाएगी इसमें। ओ नो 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 नो, ये तो फंस गया। ओके ओके, चलो जेसीबी की मदद से इसे निकालेंगे। ओके, चलो चलो चलो, जेसीबी वाले निकालो इसे जल्दी से, धक्का दो पीछे का। ओ नो नो नो, देखो कार फंस गई थी। कार क्यों आया यहाँ पे? चलो देखते हैं, जेसीबी वाले ने बहुत अच्छा हेल्प किया है इस कार वाले का। चलो चलो, ट्रक से इस गड्ढे को पहले मिट्टी से इस गड्ढे को भर देते हैं, नहीं सारा कार फंस जा रहा है इसमें। चलो चलो, पीछे करो कार वाले भैया। चलो चलो चलो, ट्रक का मिट्टी इसमें डालो जल्दी से पूरा। चलो जेसीबी की मदद से इसमें पहले मिट्टी डालते हैं जल्दी से। चलो जेसीबी आओ, पिपी पिपी हट जाओ जल्दी से, रास्ता क्लियर दो, जेसीबी वाले को गड्ढा भरना है जल्दी से। चलो चलो, इस ट्रक का सारा मिट्टी उतारो जल्दी से। चलो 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 चलो, इस ट्रक का सारा मिट्टी उतारो जेसीबी से। वाह, कितना, ओ नो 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 नो, ये क्या हो गया? ट्रक भी फंस गया गड्ढे में। चलो चलो, मिट्टी उतर जाएगा तो ट्रक हल्का हो जाएगा, ट्रक निकल जाएगा अच्छे से। वाह, कितना सुंदर काम कर रहा है ये जेसीबी, कितना सुंदर लग रहा है देखने में। ट्रक भी, जेसीबी भी, वाह कितना अच्छे से काम हो रहा है सारा। बहुत सुंदर लग रहा है देखने में ये बच्चों, देखो। आधा मिट्टी उतार गया है, अब ट्रक अपना डाला उठाएगा जिससे पूरा मिट्टी निकल जाएगा। चलो चलो, वाह कितने अच्छे से, हो चलो, गड्ढा तो भरा गया। कितना प्यारा लग रहा है देखने में, देखो। वाह नाइस, कितना सुंदर लग रहा है। ओ ओ, ये क्या हो गया? ट्रक वाले पूरा मिट्टी गिरा दिया। चलो अब मिट्टी को फैलाना पड़ेगा। ओ वाह, चलो चलो, इस जेसीबी की मदद से सारा मिट्टी फैला देते हैं, सारा गड्ढा भर देते हैं। ओके ओके, चलो चलो चलो, ओके। वाह, चलो चलो, वाह कितना प्यारा लग रहा है देखो। चलो चलो, इस मिट्टी को दबा देते हैं ट्रक की मदद से। चलो चलो, वाह ट्रक चला गया, कितना अच्छा बन गया। चलो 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 चलो, अब सब गाड़ियों को लेके चलते हैं, सारा काम हो गया है। ये देखो जंगल गाड़ी, वो भी जा रहा है। ओ नो नो नो, ये तो ट्रक वाला धक्का दे दिया है। ओ नो नो नो, ये क्या कर रहा है? चलो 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 बच्चों, अब हम सारी गाड़ियों को लेके नीचे चलते हैं, अब सारा काम खत्म हो गया आज का। चलो पहले ऑटो रिक्शा जा रहा है, चलो ऑटो रिक्शा जल्दी जाओ जल्दी जाओ, चलाइए जल्दी जाओ। तो चलो, यहाँ काम खत्म हो गया है, पूरा कंस्ट्रक्शन का काम खत्म हो गया है। चलो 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 चलो, जेसीबी वाले भैया तुम भी जाओ जल्दी से रास्ता क्लियर करो। चलो चलो, रास्ता क्लियर करो, जल्दी से रास्ता क्लियर करो। ओके ओके, ये क्या हो गया? ओके ओके ओके, चलो देखो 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 बच्चों, ये क्या कर रहा है? चलो बच्चों, अब हम बाइक को लेके चलते हैं जल्दी से। चलो चलो बाइक, ओ नो नो नो, चलो पहले मॉन्स्टर ट्रक लेके चलते हैं। वाह, कितना प्यारा मॉन्स्टर ट्रक है, कितना धीरे धीरे चल रहा है, कितने आराम से चल रहा है। और स्कूटी गर्ल, ओ नो नो, ये तो बहुत तेज चलाती है। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल बच्चों। चलो चलो, अब किसको लेके चलते हैं? चलो रिक्शा को लेके चलते हैं, रिक्शा तो चल ही नहीं पा रहा है, फंस जा रहा है, छोटा छोटा चक्का है इस रिक्शे
का यही वो तो चलाता है ना, और तो मास्टर कार में ही लड़ा लेता है बार बार। चलो काओ, कितना प्यारा काओ है। वाह हेलीकॉप्टर, ये तो छोटी कार को उड़ा के ले जाएगा कहीं कंस्ट्रक्शन वाले जगह पे। वाह कितना प्यारा लग रहा है ये रेड वाला हेलीकॉप्टर। चलो अभी इसे यहाँ छोड़ कर फिर से ये अपनी जगह पे जाएगा, हेलीपैड पे जाएगा। चलो चलो, वाह कितने अच्छे से लैंड कर गया। ओके बाय।